पुराने नज़ले, कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम के लिए सबसे बड़ी होम रेमेडी रामबाण है। 100 ग्राम बादाम ले लो, ये बादाम है, 100 ग्राम बादाम, और इसमें मिला देते हैं बादाम से आधी 50 ग्राम ये खांड है, और इसमें मिला दिया 25 ग्राम काली मिर्ची। जितना बादाम उससे आधी खांड, उससे आधी काली मिर्च, और इसको मिला करके और इसको पाउडर कर लेते हैं। और पाउडर कर करके 1 चम्मच, मात्र 1 चम्मच आप खाइए, और इससे पुराने नज़ले को आप विदाई दे सकते हैं। रेडीमेड में हम स्वासारी, ब्रोनकोम, दूध में हल्दी, शिलाजीत, च्यवनप्राश ये सब देते हैं, लेकिन यह अपने आप में अद्भुत है, अप्रतिम है, और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। 1 चम्मच बस ऐसे ही खा जाइए और नज़ला को, जुकाम को हमेशा के लिए अलविदा कहिए।